दोस्तों इस वक्त की बेहद बड़ी खबर, जहां पर दोस्तों युवराज सिंह के फैंस के लिए अच्छी खबर। एक बार फिर से मैदान पर छक्कों की बारिश करते नजर आएंगे युवराज सिंह। दोस्तों अगर आप भी युवराज सिंह को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं और युवराज सिंह को एक बार फिर से खेलते हुए देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को युवराज सिंह के लिए एक लाइक जरूर करें। दोस्तों इस वीडियो का लाइक टारगेट रखते हैं मात्र 1000 लाइक का, तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, युवराज सिंह को जरूर सपोर्ट करें। तो चलिए दोस्तों बगैर समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों भारतीय टीम के पूर्व धाकड़ बल्लेबाज और सिक्सर किंग के नाम से फेमस बैट्समैन युवराज सिंह एक बार फिर से क्रिकेट के मैदान पर नजर आएंगे। जी हां दोस्तों, युवराज सिंह के बल्ले से फिर से चौके छक्के की बरसात देखी जा सकती है। जी हां, युवराज सिंह ने खुद को बुश फायर क्रिकेट बैच के लिए उपलब्ध बताया है, जो ऑस्ट्रेलिया में 8 फरवरी को खेली जाएगी। दरअसल ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में लगी आग से प्रभावित हुए पीड़ितों की मदद के लिए आयोजित हो रहे बुश फायर रिलीफ मैच के लिए भारतीय टीम के पूर्व ऑलराउंडर युवराज सिंह और पाकिस्तान के दिग्गज खिलाड़ी वसीम अकरम ने खुद को उपलब्ध बताया है। इस क्रिकेट बैच के लिए उपलब्ध होने वाले युवराज सिंह पहले विदेशी खिलाड़ी हैं, जबकि अकरम ने भी उन्हीं के साथ इसे चुना है। वहीं cricket.com.au ने जानकारी देते हुए कहा है कि इंडिया के वर्ल्ड कप 2011 के हीरो युवराज सिंह और पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज वसीम अकरम चैरिटी मैच में खेलेंगे। बुश फायर के विक्टिम्स की मदद के लिए आयोजित किए जा रहे इस मैच का आयोजन मेलबर्न में 8 फरवरी को आयोजित होगा। बता दें कि महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर और वेस्टइंडीज के पूर्व महान गेंदबाज कॉर्टनी वेल्स स्पोर्टिंग 11 और फर्न 11 में कोचिंग देंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें, बुश फायर क्रिकेट बैच में कंगारू टीम के पूर्व दिग्गज खिलाड़ी जस्टिन लैंगर, विकेटकीपर बल्लेबाज एडम गिलक्रिस्ट, गेंदबाज ब्रैडली, ऑलराउंडर शेन वॉटसन, एलेक्स ब्लैकवेल और माइकल क्लार्क के अलावा कई बड़े खिलाड़ी खेलने वाले हैं। बुश फायर क्रिकेट बैच का मुकाबला 8 फरवरी को होगा। दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। युवराज सिंह क्या इस मैच में चौकों की बरसात कर पाएंगे? आप इसका जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ज्यादा जानकारी और क्रिकेट की अन्य तमाम खबरों के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।